हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आशा करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे। आज हमारे पास एक HMD मोबाइल आया है। इसका नाम HMD नाम से है और ये नोकिया कंपनी का सेट है। और इस सेट में चार्जिंग की प्रॉब्लम है, तो चलिए चार्जिंग जैक इसका चेंज करते हैं। फटाफट से खोलते हैं सेट के लिए। ये हमारा सेट खुल गया है। अभी माइक को अच्छे से ऐसे कवर करेंगे। माइक में पेस्ट वगैरह ना जाए, तो माइक को अच्छी तरह से हमने कवर कर लिया है। अभी इसका चार्जिंग जैक उतारेंगे। हल्का सा साइडों से पेस्ट लगा देंगे, जिससे हमारा चार्जिंग जैक आसानी से उतर जाए इसमें से। चार्जिंग जैक हमारा उतर गया है इसका। ये न्यू जैक है हमारे पास, ये जैक डालेंगे इसमें। बहुत ही अच्छे से इसे फिक्स करेंगे इसमें, जिससे ये हमारा बार बार उखड़े ना। हमारा जैक लग चुका है। अभी पांचों क्रोक को अच्छे से आयरन की मदद से सोल्ड करेंगे, जिससे हमारी क्रोक कहीं आपस में टच ना हो, शॉर्टिंग नहीं आए सेट में। अभी इसको फटाफट से कसते हैं और चार्जिंग को लगा के चेक करते हैं। भाई हमारा सेट चालू हो गया, रेडी हो गया। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, जिससे और भी अच्छी वीडियो आप लोगों तक हमारी पहुंचती रहे। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय, राधे राधे दोस्तों।